नमस्कार दोस्तों, मैं आपका चित परिचित दोस्त फिर से हाजिर हूँ आपके सामने एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी भरी वीडियो लेकर। खर्राटे लेना यानी कर्कश आवाज़ उत्पन्न करना, जो नींद के दौरान नाक और गले में उत्पन्न होती हैं। यह बहुत आम बात है तथा जैसे जैसे लोग बूढ़े होते हैं यह अधिक आम बात होती चली जाती हैं। पर दोस्तों, यह वज़न के हिसाब से खर्राटे लिए जाते हैं। जिन लोगों के अंदर ज़्यादा वज़न यानी कि मोटापा होने के कारण खर्राटे अधिक लेने की संभावना ज़्यादा होती हैं। दोस्तों, लगभग 57% पुरुष के अंदर यह बीमारी होती हैं और 40% महिलाओं खर्राटे लेती हैं। हालांकि खर्राटे क्या हैं, यह उस व्यक्ति पर निर्भर करता है जो इनको सुनता है, और कोई व्यक्ति कितनी ज़ोर से और कितनी देर तक खर्राटे लेता है यह हर रात अलग अलग होता है। इस प्रकार खर्राटे लेना व्यक्ति का प्रतिशत मात्र अनुभव होता है। कुछ लोग हल्के खर्राटे लेते हैं, लेकिन आमतौर पर खर्राटों का पता चलता है तब कभी कभी ये इतने तेज होते हैं कि दूसरे के कमरे में भी इनकी आवाज़ गूंजती है। आमतौर पर खर्राटे दूसरों के लिए परेशानी का कारण होता है। दोस्तों, मान लीजिए आप तो परेशान होते ही होते हैं, पर आपके पास में जो पार्टनर सोता है वह भी आपके खर्राटों की परेशानी से जग जाता है और वो ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। ख़ास तौर पर बिस्तर के साथ सोने वाले साझेदार या सोने की कोशिश करने वाले रूममेट के लिए यह परेशानी भरा अनुभव हो जाता है। दोस्तों, जब तक दूसरे नहीं बताते हैं तब तक आपके लिए खर्राटे की मालूम नहीं चलती हैं। हालांकि कुछ लोग जागने पर अपने खर्राटों को सुनते हैं। खर्राटों के महत्वपूर्ण सामाजिक प्रभाव होते हैं। अक्सर इनके कारण बिस्तर पर साथ सोने वाले साझेदार या रूममेट के साथ तनाव भी हो जाते हैं। अन्य लक्षण दोस्तों खर्राटे के जैसे बार बार जागना, नींद के दौरान हाँफना या घुटन महसूस करना। दिन के समय बहुत ज़्यादा नींद भी आ जाती है दोस्तों, और सुबह के समय सिर दर्द भी मौजूद हो सकते हैं, जो इस बात पर निर्भर करता है कि खर्राटे किस वजन से हो रहे हैं। गले में कोमल ऊतकों के फड़कने से खर्राटे आते हैं। विशेष रूप से कोमल तालु मुंह के तालु का पिछला हिस्सा के फड़कने से ऐसा होता है और खर्राटे आने चालू हो जाते हैं। जब लोग जाग रहे होते हैं और उस समय खर्राटे नहीं ले, इससे संकेत मिलता है कि नींद के दौरान मांसपेशियों के रिलेशन के कारण ही होता है। ऐसा माना जाता है कि रिलेशन के ऊतक भी कोमल में कमी होती है, जिसके कारण इसके और अधिक फड़कने की संभावना पैदा हो जाती है। जिस प्रकार धातु के समान आकार की सीट की तुलना में कपड़े के झंडे के हवा में फड़फड़ाने की संभावना अधिक होती है। साथ ही ऊतक रिलेशन से ऊपरी एयरवे संकीर्ण हो जाते हैं और इसीलिए फड़फड़ाना और अधिक आसान हो जाता है। वीडियो के अंदर इतना ही। आशा करते हैं वीडियो के माध्यम से समझ चुके होंगे, जान भी गए होंगे कि खर्राटे क्यों आते हैं। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।